नमस्कार। खबर हरदोई से। बेहटा गोकुल थाना क्षेत्र के सकाहा स्थित शिव संकट हरण मंदिर में सुबह से ही भीड़ पहुंचनी शुरू हो गई थी। यहां के शिवलिंग का पूजन करने के लिए दूर दूर से श्रद्धालु आते हैं। 1 मार्च को महाशिवरात्रि का पर्व हरदोई जिले में धूमधाम से मनाया जा रहा है। सकाहा शिव मंदिर शिवलिंग में भक्तों की आस्था उमड़ी हुई है। यहाँ सुबह 4 बजे से जल चढ़ाने वालों की भारी संख्या में भीड़ लगी हुई है। सभी भक्त बारी बारी से भगवान भोलेनाथ के दर्शन कर जल पुष्प और धतूरा चढ़ा रहे हैं। यहाँ सुरक्षा व्यवस्था संभालने के लिए हरदोई एसपी राजेश कुमार द्विवेदी ने मंदिर का निरीक्षण किया और अपने फोर्स बल को हिदायत दी कि चप्पे चप्पे पर नजर होनी चाहिए। भीड़ को देखते हुए मंदिरों में जगह जगह शिव भक्तों की टोली व पुलिस बल का इंतजाम किया गया था। जनपद से 16 किलोमीटर की दूरी पर स्थित श्री शिव संकट हरण सकाहा भगवान शिव की लौकिक परलौकिक शक्तियों का शक्तिपुंज है। इस मंदिर की भव्यता के बारे में मंदिर के पुजारी गोस्वामी जी बताते हैं कि मंदिर का निर्माण अंग्रेजी शासनकाल में किया गया था। कहावत चरितार्थ है कि जनपद के प्रसिद्ध व्यवसायी लोहरीमल के बेटे को किसी कारणवश फांसी की सजा सुनाई गई। वह अपनी फरियाद लेकर दिल्ली जा रहे थे। रास्ते में जंगल में उन्हें एक शिवलिंग दिखाई दिया तो उन्होंने उसे साफ कर प्रार्थना की कि हे प्रभु, यदि मेरे बेटे को फांसी की सजा माफ हो जाए तो मैं यहाँ पर मंदिर निर्माण कर सारा जीवन आपकी सेवा करूंगा। देव योग से उनके पुत्र को सजा माफ हो गई, जिसके बाद उन्होंने मंदिर का निर्माण कराया। फिर वर्ष 1951 में बेहटा गोकुल के तत्कालीन थानाध्यक्ष शिवशंकर लाल वर्मा ने मंदिर का भव्य निर्माण कराया। जिला संवाददाता अवधेश कुमार की रिपोर्ट।